अस्सलामुअलैकुम। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। कि आपका पंखा भी गर्मियों में चलते हुए आवाज़ पैदा करता है। आप लोग सिर्फ 5 मिनट में इस आवाज़ को कैसे ख़त्म कर सकते हैं। गर्मियों की झुलसाती दोपहर हो या रात का वक्त हो, सबकी ख्वाहिश यही होती है कि पंखा चले और सुकून की नींद आ जाए। अलबत्ता ये ख्वाहिश इस वक्त झंझलाहट में बदल जाती है जब पंखे से आवाज़ आनी शुरू होती है, और ये मसला अक्सर घरों का है। इसलिए आपको इसे जान छुड़ाने का आसान तरीका बताएंगे, जिससे आप भी चैन की नींद सो सकेंगे। पंखे से आती आवाज़ के 70% मसाइल तेल खुश्क होने की वजह से होते हैं। मशीन का तेल आमतौर पर घरों में रखा होता है, वरना किसी भी दुकान पर आसानी से मिल जाता है। पंखे को ओपन करें और इसके दरमियाने हिस्से में तेल डालकर बंद कर दें और दोबारा चलाएं। आवाज़ आनी बंद हो जाएगी और आप लोग पुरसकून नींद सो सकेंगे। मज़ीद ऐसी इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।